बनाते हैं। जल नीति बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही प्रभावकारी है। नासिका रंध्र से रिलेटेड जितने भी रोग हैं, जितने भी साइनस की प्रॉब्लम है, सिरदर्द है, आंख की ज्योति को बढ़ाने के लिए आंख, नाक और कान तीनों के लिए ये बहुत ही रामबाण है, बहुत ही लाभकारी है जल नीति। तो आपको आज हम जल नीति करके दिखाते हैं और बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है, बहुत ज्यादा कठिन विधि नहीं है, लेकिन फिर भी जल नीति, शूद नीति, रवर नीति, धोती, इन सब क्रियाओं का अभ्यास कोई योग गुरु या योग प्रशिक्षक के निर्देशन में, उनके सानिध्य में करना चाहिए। तो जल नीति के लिए गर्म पानी कर लेते हैं गुनगुना, और गुनगुना लगभग 1 लीटर पानी गुनगुना करके उसमें 1 चम्मच से 2 चम्मच नमक मिलाते हैं, और नमक पूरी तरह से जब घुल जाए तो उसको पूरा घोल के फिर जो नीति का पॉट आता है, ये पॉट है आपको दिखाते हैं हम, ये नीति का पॉट है, ये इसमें टोटीदार लोटा भी यूज कर सकते हैं, और इसको पानी से भर लिया हमने। पानी से भर के आप चाहे तो बैठ के भी कर सकते हैं, चाहे तो खड़े होके, चलिए आपको खड़े होके हम आपको नीति का अभ्यास बताते हैं। सबसे पहले खड़े हो जाएंगे और दाहिने नॉस्ट्रिल के ऊपर जो जल नीति पात्र है उसकी टोटी को दाहिने नासिका छिद्र पर फिट करेंगे और गर्दन को थोड़ा सा झुका करके फिर जल नीति का अभ्यास करेंगे। इसमें ध्यान रखना है मुंह खुला रहेगा, सांस को मुंह से लेना है, सांस को हमेशा मुंह से लेंगे। और ये दाहिने तरफ से हमने अभी आपको जल नीति करके दिखाई दाहिने नोस्ट्रिल में, और ये जल नीति जो पात्र है इसकी टोटी को नासिका छिद्र में फिट करके गर्दन को थोड़ा सा झुका करके पूरा जल का जो प्रवाह है राइट नोस्ट्रिल से लेफ्ट नोस्ट्रिल की तरफ ये जल नीति। अब इसको दोबारा दूसरी तरफ से करेंगे, इसको फिर से भर लेंगे, इस पात्र को दोबारा भर लेते हैं जल से। ये नमक मिला हुआ थोड़ा गुनगुना जल है और इसको हमने पूरा इसको भर लिया, और भरने के बाद इसको हम अब दूसरे नासिका छिद्र पर जो लेफ्ट नोस्ट्रिल है उस पर हम इसको लगाएंगे, और खड़े होकर कर सकते हैं, खड़े होकर करेंगे और गर्दन को थोड़ा झुका के इस तरह से देखिए, तो ये दोनों तरफ से हमने जल नीति करके आपको दिखाई, और बहुत ही सरल प्रोसीजर है और योग में जल नीति। अब इसके बाद थोड़ा कपाल भाती जरूर कर लेंगे जिससे जो अंदर नमक मिला जल है वो भीतर ना रह जाए, इसके लिए थोड़ा सा नासिका छिद्र दोनों शुष्क हो गए,